अस्सलाम वालेकुम जी। ये अल्हम्दुलिल्लाह प्लास्टिक पैलेट्स फ्लोर फीड बकेट खुलिया फ्लैट बॉटम के साथ, ये फीड बकेट राउंड बॉटम के साथ, ये हमारे पास निपल्स हो गए और ये ऑटो ड्रिंकर हो गए। ये प्लास्टिक पैलेट्स हो गए 2 फुट बाय 2 फुट साइज़ में, और ये 6.25 फुट फीड बकेट है। तो ये अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास स्टॉक अवेलेबल है सर्दियों के लिए। जिन भाई को चाहिए वो ऑर्डर कर सकते हैं। मैं दोबारा बताता चलूँ, इसमें हमारे पास ये फ्लैट बॉटम है। ये वाली फीडर जो है फीड बकेट, ये फ्लैट बॉटम के साथ है, मतलब ये स्क्वायर में बनी हुई है। ये वाली फीडर जो है ये गोलाई में बनी हुई है। 3.25 फुट इसकी भी हाइट है और 3.25 फुट दूसरी भी है। ये निपल्स हो गए और ये ऑटो ड्रिंकर्स हो गए कॉपर वॉल में। ये हमारे पास 2 फुट बाय 2 फुट प्लास्टिक पैलेट्स हो गए फ्लोरिंग के लिए, और ये 6.25 फुट जो कुर्ली